हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में आप लोग का। तो जैसा टाइपिंग टेस्ट बिहार एसएससी इंटर स्तरीय परीक्षा का 17 जुलाई को समाप्त हो गया। अब 29-30 जुलाई को स्टेनोग्राफी टेस्ट होगा। उसमें देखिए जिस बात का आशंका था वहीं हुआ। दूसरे की जगह परीक्षा देने वाला गिरफ्तार। अब बताइए, अब रिटेन एग्जाम में तो अमूमन हुआ है, ऐसा हज़ारों लोग बैठाए हैं, लेकिन अभी टाइपिंग में भी देखिए बीएसएससी की टाइपिंग टेस्ट में दूसरे की जगह परीक्षा देने पहुंचे फर्जी अभ्यर्थी को पाटलिपुत्र थाने की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए अभ्यर्थी का नाम लालू कुमार यादव उर्फ लक्की कुमार है। वह अपने दोस्त लालू प्रसाद कामत की जगह परीक्षा देने पाटलिपुत्र थाना इलाका में स्थित एक ऑनलाइन सेंटर पर पहुंचा था। पहली पाली के परीक्षा के दौरान ही उसे फोटो का मिलान होने के दौरान पकड़ लिया गया। आरोपित ने स्वीकार किया कि वह अपने साथी लालू प्रसाद कामत की जगह परीक्षा देने पहुंचा था। लालू मूल रूप से सुपौल जिला के किशुनपुर थाना इलाके का रहने वाला है। बताइए, बहुत गहन जांच हुआ होगा, चाहे चेहरा में बहुत मिसमैच हुआ होगा तब ये धराया है। ऐसे वरना हज़ारों लोग पार हो गए होंगे। इसीलिए मैंने पहले मुहिम चलाया था कि भाई जो नियमावली और विज्ञापन में है स्पीड का चर्चा नहीं है तो स्पीड ना लिया जाए। ऐसे अगर किसी के बदला में कोई बैठता भी है तो कोई दिक्कत नहीं होगी जेन्युइन कैंडिडेट के साथ। लेकिन यहाँ तो आयोग भी जानता है कि हम गलत किए हुए हैं कि 18 जून को नोटिस जो देने के बजाय हम जनवरी फरवरी में भी दे सकता था, लेकिन नहीं दिया कि मामला कहीं और फंस जाएगा। इतना नज़दीक आकर दिया डेट परीक्षा के, ये कोई दाएं बाएं हिल ही नहीं सकता था। और एडमिट कार्ड 11 तारीख को दिया, 13 से एग्ज़ाम है। तो देखिए आखिर इसी बात का आशंका था हमको, जिसके लिए मुहिम छेड़े हुए थे कि भाई विदाउट स्पीड टाइपिंग हो ताकि जेन्यून। अब देखिए, अब ये तो धरा गए ना लालू यादव, हाँ लालू प्रसाद यादव भाई यहाँ देखिए, हाँ लालू कुमार यादव है। तो असली लालू यादव को तो हर कोई जानता है। अब उनके नाम को और ये परंपरा बढ़ाने में लग गए हैं जो भी लालू जी हैं तो खैर इसी का डर था। तो अब इसी से अंदाज़ा आप लोग लगाइए कि ऐसे कितने ही लोग, चूँकि बायोमेट्रिक तो लिया नहीं गया है टाइपिंग टेस्ट में, सीधे एंट्री फ़ोटो पर मिलाया गया है, वहाँ पर फ़ोटो मैच कराया गया है, बायोमेट्रिक तो नहीं लिया गया है। तो कुछ भी हो सकता है। ऐसे हज़ारों कैंडिडेट एक दूसरे के बदले में परीक्षा दिए हुए हैं। 45,000 में एक को न पकड़ा गया, ऐसे हज़ारों लोग दिए हुए हैं दूसरे के बदला में। और रिटेन एग्ज़ाम में तो कहना ही नहीं है, पीटी 6 शिफ्ट में हुआ था, सबको पता है। एक ही सेटर कई शिफ्ट में परीक्षा दिए होंगे, लेकिन मेंस में यानी एक ही का दे पाए होंगे। वहीं वैसे ही 38 लोग हिंदी में फेल किए थे, वरना हिंदी में फेल होने का तो सवाल ही नहीं था। इसलिए, और 2016 का मैटर तो सबको पता है, इसलिए आयोग गहन जांच नहीं करेगा काउंसलिंग में, तो जेन्युइन कैंडिडेट के साथ बहुत भारी धोखा होने वाला है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।